नमस्कार, नई वीडियो लेकर के आज मैं हाजिर हूँ ऑटो गियर स्पेयर पार्ट से। आज हम बात करते हैं i20 के गियर व्हील के बारे में। ये i20 का गियर व्हील है। ये देखिए, ये पूरा ये गियर व्हील आपको जो है हमारे पास मिल जाएगा। और ये देखिए पूरा आपको दिखा रहा हूँ मैं कि पूरा डिज़ाइन वगैरह ठीक है, ये आपको मिल जाएगा। ये इसी लेवलिंग में आता है और काफ़ी चीप रेट में मिलेगा आपको। इस प्रोडक्ट को परचेज़ करने के लिए हमारे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। किसी भी i20 के फ्रंट वाइपर गियर व्हील जो काम ना कर रहा हो, और मोटर जो होता क्या है कि जब कभी मोटर वगैरह जो है आवाज़ करने लगती है और मूवमेंट नहीं होता है, तब ये प्रोडक्ट को चेंज किया जाता है। होता ये है कि इसमें ये इस तरीके के जो पॉइंट होते हैं ये कट जाते हैं, इसलिए इसको चेंज किया जाता है। तो अगर आपको ये प्रोडक्ट की आवश्यकता हो तो हमारे दिए हुए नंबर पर संपर्क कराएं।